Good morning. I am Kalpana Kiran Tavlare from Global Ayurveda Academy, Nagpur. Next, we will see the presentation of data. Every researcher collects the data, but raw data is very difficult to understand. Hence, we need to convert it into the specific information, and we need to present it in proper way. So, which are the methods of presentation of data? How can we make it very easily accessible to the readers? We can see in the presentation of data. So, data are the plain facts, that is plural word datum. When data are processed, organized, structured or presented in a given context so as to make it useful, they are called as the information. For example, score of each student is the one piece of data. For example, in a class there are 30 students, score of each student is called as the single data. And when we process it, we convert it into pass or fail, such a type of conversion is called as the information. Means we can convert the data with the procedure into the information. Here we can see the raw data, 1 to 30 पेशेंट का जो है हमारे पास डाटा, मेल है, फीमेल है, अवेलेबल है, बट इट इज़ वेरी डिफिकल्ट. कितने मेल है, कितने फीमेल है, हम इसमें से देख के नहीं बता सकते. सो वी नीड टू ट्रांसफर द डाटा इनटू स्पेसिफिक. वी कैन ट्रांसफर इट इनटू टेबल और इन द पाई चार्ट. सी, टेबल इज वेरी इजीली, वी कैन असेस द वेरी इजीली टेबल. सेक्स फीमेल, देर आर 20 फीमेल्स, मेल सेक्स वाली 20 है और टोटल ऐसी 30 है. सो फॉर ईजी अंडरस्टैंडिंग वी नीड टू ट्रांसफर द डाटा. What are the sources of data? From which we can obtain the data? We can obtain the data through experiments, through surveys or through the records. Experiment and survey, we generate here the data, and records are the ready-made available data. We can use ready-made prepared data here. Data collection should be accurate. Means it measures only the true value. Accurately, जो हमें चाहिए वही measurement होना चाहिए. Precise, it should provide the adequate information about the variable, means detailing of that variable. Valid, it measures what is supposed to be measured, means validity of data should be there. Reliable, means reproducible, repeatable. किसी ने भी वो data को measure किया हमारे बाद भी तो वही measurement उसका आना चाहिए. So these are the qualities, data must follow all these qualities: accuracy, precise, validity and the reliability. Principles of the data presentation. Why we present the data? Data becomes the concise. It arouses interest into the reader. It is simple and meaningful. It becomes very simple and meaningful. Needs few words to explain. Data itself define the problem and suggestions too. It is helpful in further analysis. Full labeling and simplicity and honesty is there into the data presentation, should be there into the data presentation. How can we present the data? Basically, we can use the two methods, ek tabulation or table form, and second one is the graphical. First of all, we will see the tabulation, or also called as the numeration presentation of the data. Guidelines for the tabular presentation. Table must be number. अगर आपने कोई रिसर्च आर्टिकल में देखा होगा टेबल लिखा हुआ, तो उसके ऊपर टेबल के नंबर लिखे रहते, टेबल नंबर 1, 2, 3, क्योंकि जब हम आर्टिकल पढ़ते हैं तो वो आप पे रेफरेंस आता है कि ये इंफॉर्मेशन टेबल नंबर 1 में दी है. सो फॉर इजी असेसमेंट टेबल मस्ट बी नंबर्ड देयर. इट शुड बी ब्रीफ एंड सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, शॉर्ट होना चाहिए. सेल्फ एक्सप्लेनेटरी यानी टेबल को मुझे पढ़ने के लिए किसी और की ज़रूरत नहीं होना चाहिए. समराइज रोज एंड कॉलम्स, रोज क्या है, कॉलम्स क्या है, उसके हेडिंग एकदम अच्छे से दिए होने चाहिए. डाटा प्रेजेंट क्रोनोलॉजिकल एंड अल्फाबेटिकल ऑर्डर, कोई भी ऑर्डर डाटा प्रेजेंटेशन में फॉलो होता है, या तो असेंडिंग नंबर है तो असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर, या अल्फाबेटिकली वी कैन टेक, या दो और द इवेंट इन सिक्वेंस विच ऑकर्स वी कैन प्रेजेंट इन द सेम वे. अरेंज द की डाटा बाय मैग्नीट्यूड, इवन डेसिमल पॉइंट में भी अगर कोई फिगर है तो हमें उस तरह से अरेंजमेंट करनी चाहिए. सो इट इज़ द एग्जाम्पल हाउ कैन वी प्रेजेंट द डाटा. सी, टेबल नंबर शुड बी देयर. ओके, टाइटल ऑफ द मीन्स हेडिंग जो है टेबल का दिया होना चाहिए. हेडिंग ऑफ द रोज इज कॉल्ड एज द स्टब, उसके नीचे सब हेडिंग होनी चाहिए रोज के अगर है तो. हेडिंग्स ऑफ द कॉलम इज कॉल्ड एज द कैप्शन, कॉलम का जो हेडिंग है उसे कैप्शन कहा है. ओके,
और नीचे टोटल दिया है, अगर कोई हमें करना है 10 मेल 20 फीमेल है तो टोटल 30 ऐसे यहाँ पे हम लोग दे सकते हैं। फुट नोट और सोर्सेस, मीन्स कोई रेडीमेड टेबल है हमने किसी और का उठाया तो वो सोर्स हमें लिखना ज़रूरी है। फुट नोट में हम बहुत सारी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, जैसे कोई हमने यूनिट यूज़ किया है, फॉर एग्जांपल केजी, केजी किसी को नहीं पता है केजी यानी क्या, तो किलोग्राम शुड मेंशन देयर। तो जो भी सिंबल हमने यूज़ किया टेबल में वो फुट नोट में आना ज़रूरी होता है। सो टेबल नंबर भी शुड, टेबल नंबर मस्ट बी देयर। टाइटल ऑफ टेबल एकदम क्लियर होना चाहिए, पॉपुलेशन, प्लेस, टाइम ये सब उसमें मेंशन होना चाहिए। कैप्शन, कॉलम के हेडिंग को कैप्शन कहते हैं, रोज के हेडिंग को स्टब्स कहते हैं। जो बॉडी होता है बीच का टेबल का, ये देखिए ये पूरा बीच का पार्ट है वो बॉडी है, और बॉडी के अंदर ईच बॉक्स से उसे सेल कहते हैं, ठीक है। ऊपर टेबल के टाइटल के नीचे हम हेड नोट भी दे सकते हैं, मोस्टली इसमें पीरियड टाइम वगैरह दिया जाता है, और फुट नोट यानी टेबल के नीचे जो दिया है दैट इज कॉल्ड एज द फुट नोट। सो दीज आर द इन शॉर्ट कंपोनेंट ऑफ द गुड टेबल। सेल्स ऑफ द टेबल शुड बी अंडरस्टेबल विदाउट द रेफरल टू अदर मटेरियल। टाइटल मस्ट बी टाइम, प्लेस एंड पर्सन इंफॉर्मेशन बाउंडेड। रोज, स्टब एंड कॉलम्स का हेडिंग कैप्शन अच्छे से दिए होने चाहिए। फुट नोट्स में वी कैन क्लैरिफाई potential ambiguities there, explain the abbreviations, symbols, codes if there, note the exclusion, कोई exclusion criteria है हमारे research का तो नीचे दिया होना चाहिए, and mention the data source, हमने table या data कहाँ से लिया है उसका source mention होना चाहिए। So these are the characteristics feature of the good tables. This is the example of the tabular presentation. Simple table है, एक ही variable है, state और उसका population यहाँ पर दिया है, तो this is called as the simple table. सेकेंड, फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। दिस इज द फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। सी एज इन ईयर्स 0 to 4, 5 to 9, ओके, मीन्स डाटा इज स्प्लिट अप इनटू द कन्वीनियंट ग्रुप्स और द क्लास इंटरवल, एंड फ्रिक्वेंसी इज शोन इनटू द एडजेसेंट कॉलम। सच अ टाइप ऑफ प्रेजेंटेशन इज कॉल्ड एज द फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू सी द ड्रॉइंग मेथड्स। हेयर वी ड्रॉ सम ग्राफ्स और द डायग्राम्स, दैट इज कॉल्ड एज द ड्रॉइंग मेथड। दिस ड्रॉइंग मेथड्स आर बेसिकली जो दो डाटा के प्रकार है, क्वालिटेटिव टाइप ऑफ डाटा एंड द क्वान्टिटेटिव टाइप ऑफ डाटा, उसके लिए अलग अलग हम यूज़ करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी द विच डायग्राम वी कैन यूज़ फॉर द प्रेजेंटेशन ऑफ क्वालिटेटिव डाटा एंड विच डायग्राम वी कैन यूज़ फॉर द प्रेजेंटेशन ऑफ द क्वान्टिटेटिव टाइप ऑफ डाटा। बार डायग्राम, सिंपल, मल्टीपल और प्रोपोर्शनल, ऐसे उसके तीन प्रकार होते हैं। पाई डायग्राम और सेक्टर डायग्राम, ये उसका दूसरा प्रकार है प्रेजेंटेशन का। पिक्टोग्राम, अल्सो नोन एज द पिक्चर डायग्राम। मैप डायग्राम और द स्पॉट डायग्राम, एंड लास्ट इज द वेन डायग्राम। दिस ऑल डायग्राम यूज टू प्रेजेंट द क्वालिटेटिव टाइप ऑफ डाटा। एंड इन अनदर कॉलम, हिस्टोग्राम, फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन, फ्रिक्वेंसी कर्व, लाइन चार्ट, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी मीन्स ऑग्यू, स्टेम एंड लिफ मेथड ऑफ डाटा प्रेजेंटेशन, स्कैटर एंड डॉट डायग्राम, एंड बॉक्स एंड विस्कर प्लॉट। दिज ऑल मेथड्स आर यूज टू प्रेजेंट द क्वान्टिटेटिव टाइप ऑफ डाटा। वी कैन यूज स्मॉल स्टोरी टू रिमेंबर दिस ड्राइंग मेथड्स। देखते हैं हम लोग, पहला देखते हैं क्वालिटेटिव डाटा के लिए। क्वालिटी यानी जिन जो लोग बार में जाती है उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं रहती है, ऐसा हम स्टोरी की शुरुआत करते हैं। बार, जो लोग बार में जाती है उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं रहती। तो बार में, बार डायग्राम। बार में कैसे जाते लोग, कभी कभी सिंपल चले जाते हैं, सिंगल, सिंपल, अकेले चले जाते हैं, कभी कभी मल्टीपल बहुत सारे लोगों के साथ जाते हैं, या कभी कभी प्रोपोर्शन में जाते हैं, कुछ आगे जाते हैं कुछ पीछे से जाते हैं। ओके, बार में कैसे जा रहे लोग, सिंपल या मल्टीपल या प्रोपोर्शन में जा रहे हैं। गए तो बार में लेकिन आते समय पाई पाई आ रहे, क्योंकि अपना स्कूटर वहाँ पे भूल गए। सेक्टर, पाई पाई और सेक्टर डायग्राम। फिर उनको याद आता है पिक्चर डायग्राम, वो अपने घर का भूल जाते हैं ना, कहाँ पे मेरा घर पिक्चर वो भूल जाते हैं। तो एक स्पॉट या मैप उनको याद आता है कि मेरा घर कहाँ है, आते बराबर हम पूरा भूल गए। तो जिस स्पॉट के पास मेरा एक वैन खड़ा था वहाँ पे मेरा घर है, ऐसा वो लोग याद करते हैं। ठीक है, फर्स्ट क्या कहा था हमने, बार डायग्राम। बार में जाने वाले लोग क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, कभी कभी वो सिंपल जाते हैं, कभी कभी मल्टीपल जाते हैं, कभी कभी प्रोफेशनल जाते हैं, जाते हैं बट आते समय अपना आते समय पाई पाई आ रहे, क्योंकि अपना स्कूटर वो वहाँ पे भूल गए हैं।
स्कूटर भूल गए हैं बट आते समय अपना घर का पिक्चर भी भूल गए कि उनको याद नहीं घर कहाँ पे है। फिर उनको एक स्पॉट दिमाग में आता है कि जिस घर के बाजू में एक वैन रखा है वही मेरा घर है। सो दीज आर द प्रेजेंटेशन मेथड्स ऑफ द क्वालिटेटिव फॉर द क्वालिटेटिव डाटा एंड फॉर द क्वांटिटेटिव डाटा हिस्टोग्राम। फर्स्ट इसको स्टोरी में हम लोग कैसे करेंगे कि क्वांटिटेटिव वाले कंपैरेटिवली क्वालिटेटिव से अच्छे होते ऐसा हम समझ के चलते हैं। उन्होंने हिस्ट्री में पढ़ा था क्योंकि हिस्टोग्राम हिस्ट्री में पढ़ा था यानी हिस्टोग्राम कि जो वो लोग फ्रिक्वेंटली पॉलीगॉन फ्रिक्वेंटली जो पीते हैं वो एक लाइन में नहीं चल पाते लाइन चार्ट। तो फिर वो कैसे चलते हैं ऐसे कर्व चलते हैं हमेशा बताए ठीक है। तो हिस्ट्री में पढ़ा था कि फ्रिक्वेंटली पॉलीगॉन जो लोग हैं वो एक लाइन में नहीं चलते वो ऐसे ऐसे कर्व चलते हैं। कर्व चलते हैं पीने वाले लोग फिर ऐसे वो क्या बन जाते हैं ऑग्यू बन जाते हैं मीन्स क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी चार्ट। और इसलिए उनके स्टेम जो है वो बिखर जाते स्कैटर हो जाते हैं और वो गटर में गिर जाते हैं जो लोग पीने वाले होते हैं ऐसा ये क्वांटिटेटिव वाले बोल रहे हैं। स्टेम जो है वो टूट जाते हैं और वो स्कैटर हो जाते हैं गटर में गिर जाते हैं डॉट के जैसे। जबकि क्या है राज की बात कि इनके घर में भी बॉक्स में विस्की रखा रहता है फिर भी ये पीते नहीं क्योंकि ये क्वांटिटेटिव वाले यानी अच्छे लोग होते हैं ठीक है। तो इसको हम लोग एक बार रिवाइज करते हैं फिर से। हिस्ट्री में ही उन्होंने पढ़ा था कि जो फ्रिक्वेंटली पीने वाले लोग हैं वो एक लाइन में नहीं चल पाते वैसे ऐसे ऐसे कर्व चलते हैं इसलिए फिर वो ऑग्यू बन जाते हैं इसलिए उनके स्टेम जो है वो कमज़ोर हो जाते हैं और गटर में गिर जाते हैं। तो गिरने के बाद वैसे स्कैटर हो जाते पूरे डॉट डायग्राम के जबकि इनके घर में भी बॉक्स में विस्की रखा रहता है। सो दीज आर द मेथड्स वी कैन यूज़ सिंपली दिस स्टोरी एंड वी कैन रिमेंबर इजीली विच मेथड्स आर यूज टू प्रेजेंट द क्वालिटेटिव डाटा एंड विच मेथड्स आर यूज टू प्रेजेंट द क्वांटिटेटिव टाइप ऑफ डाटा। सो लेट अस सी वन बाय वन द प्रेजेंटेशन ऑफ द क्वालिटेटिव डाटा। फर्स्ट इज द बार ग्राफ। सी हियर मीन्स बार चार्ट इज अ ग्राफिकल डिस्प्ले फॉर द क्वालिटेटिव डाटा इन विच ईच डिस्टिंक्ट कैटेगरी इज रिप्रेजेंटेड बाय द वर्टिकल और द हॉरिजॉन्टल बार हुज हाइट इज प्रोपोर्शनल टू द फ्रिक्वेंसी और द रिलेटिव फ्रिक्वेंसी ऑफ द वेरिएबल। देर आर थ्री टाइप्स ऑफ बार डायग्राम हमने देखा है जैसे सिंपल मल्टीपल इज ऑल्सो कॉल्ड एज कंपाउंड एंड थर्ड वन इज द प्रोपोर्शनल और द कंपोनेंट बार ग्राफ। ओके सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ सिंपल बार डायग्राम। हॉरिजॉन्टली भी हम वो बार डायग्राम को प्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पे दिया है कि कॉजेस ऑफ नॉन वैक्सीनेशन एज रिपोर्टेड बाय द मदर्स भुवनेश्वर उड़ीसा इंडिया 2003। ओके सो सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन नहीं होता इसका मैक्सिमम यानी कारण क्या पाया गया है तो लैक ऑफ अवेयरनेस रैदर देन द लैक ऑफ मनी लैक ऑफ फैसिबिलिटी एंड ऑल दिस थिंग्स। सो वी कैन रिप्रेजेंट द बार वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली ऑल्सो। मल्टीपल बार ग्राफ्स सेकेंड प्रकार है मल्टीपल और साइड बाई साइड बार ग्राफ्स। मल्टीपल बार ग्राफ इज यूज फॉर कंपेयरिंग टू और मोर सेट्स ऑफ डेटा। बार्स आर कंस्ट्रक्टेड साइड बाई साइड टू रिप्रेजेंट द सेट ऑफ वैल्यूज ऑफ द कंपेरिजन। सी इन दिस डायग्राम देर आर फोर वेरिएबल्स और चार साल के हमने लिए 78, 87, 97 और 2001 के। तो हम एक साल में कौन सा ईंधन जो मेन हीटिंग फ्यूल है वो ज़्यादा यूज़ किया कम यूज़ किया कितने प्रमाण यूज़ किया यहाँ पे देख सकते हैं कंपैरिजन यहाँ पे हमें पॉसिबली कर सकते हैं। सो मल्टीपल बार ग्राफ यूज फॉर कंपेयरिंग टू और मोर सेट्स ऑफ डेटा। क्यूमुलेटेड बार चार्ट इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज अ प्रोपोर्शनल बार डायग्राम फॉर द ब्रेकडाउन ऑफ मोर देन वन और टोटल इन प्रोपोर्शंस। मीन्स एक जो बार है एक दो तीन बार ये बार डायग्राम जो दिख रहा है यहाँ पे 1919, 2000 एंड 2010 की जो डेथ कितनी हुई है कॉजेस क्या क्या दी है इंजुरीज कम्युनिकेबल डिसीज एंड नॉन कम्युनिकेबल डिसीज इनको हमने उस साल का प्रोपोर्शन में पहले कन्वर्ट किया और उसको एक ग्राफ में यानी एक बार में रिप्रेजेंट किया है। सो दैट इज कॉल्ड द प्रोपोर्शनल और द क्यूमुलेटेड बार चार्ट। नेक्स्ट इज द पाई चार्ट और द सेक्टर डायग्राम means frequency of the group shown in the circle that is called as the pie chart or the sector diagram. Pie chart is the disks divided into the wedge shaped pieces of the proportional to relative frequencies of that qualitative data. See this is the example in which blood group A, B, AB and O is mentioned in small diagram.
ऊपर टेबल दिया है, नीचे उसी का जो है वो पाई चार्ट हमने बनाया हुआ. हाउ टू मेक दिस पाई चार्ट, इट इज़ ऑल्सो वेरी ईजी. वी कैन सी दैट दिस इज द वन एग्जाम्पल. वी हैव टू कंस्ट्रक्ट द पाई चार्ट हियर. ब्लड ग्रुप दिया है फर्स्ट कॉलम में चार. कितने लोगों में फ्रिक्वेंसी दी है, 5, 7, 9, 4. टोटल यानी इज इक्वल टू इनका टोटल किया हमने 25 आता है. उसके परसेंटेज हमने काउंट यानी कैलकुलेट किए हैं 100 में से, यानी परसेंटेज कितना होता है. और नेक्स्ट आता है इंपॉर्टेंट इस जो पाई चार्ट निकालने के लिए, हाउ टू कैलकुलेट द डिग्रीज. पूरा सर्कल का डिग्री 360 डिग्री होता है, एवरीबॉडी नोज दिस. ओके, तो हमें हर एक के लिए जो यहाँ पे फ्रिक्वेंसी बताइए उसके लिए हमें डिग्री का कैलकुलेशन अलग से करना होता है. सो फॉर दैट वी कैन यूज द फार्मूला डिग्री इज इक्वल टू एफ बाई एन इंटू द 360 डिग्री. सो विद बाय यूजिंग दिस फार्मूला वी कैन कैलकुलेट द डिग्रीज शोन इन एज पर शोन इन द लास्ट कॉलम, एंड वी कैन ड्रॉ द पाई चार्ट विद द हेल्प ऑफ प्रोट्रैक्टर एंड द कंपास. ओके, दिस इज अ वेरी इजी मेथड ऑफ प्रेजेंटेशन ऑफ द क्वालिटेटिव टाइप ऑफ डेटा. नेक्स्ट वी विल सी द पिक्टोग्राम. दिस इज द पॉपुलर मेथड टू रिप्रेजेंट द डाटा टू लेमैन. ईच पिक्चर इज सेइंग सम कॉन्स्टेंट हियर. फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू डिसाइड कि एक पिक्चर यानी कितना कॉन्स्टेंट हमने लिया है. ठीक है, सुइटेबल सिम्बॉल इज फर्स्ट चूजन टू रिप्रेजेंट द सर्टन नंबर ऑफ द यूनिट्स ऑफ द वेरिएबल. हियर इज अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल. वी कैन सी दैट कि हाउ डू चिल्ड्रन ट्रैवल टू द स्कूल. कोई भी कॉमन मैन ले मैन भी अगर ये डायग्राम देखता है तो उसको समझ में आता है कि बाइक से जाने वाले ट्रांसपोर्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट जो है वो बाइक से जाने वाले कितने होंगे, है ना. बस से जाने वाले कितने हैं, नीचे दिया है हॉरिजॉन्टल बार पे 1, 2, 3, 4 अप टू 14. वॉकिंग यानी पैदल जाने वाले लोग कितने हैं और बाय कार जाने वाले कितने लोग हैं. तो पिक्टोग्राम यानी जो अट्रैक्टिव पिक्चर्स होते हैं इजीली अंडरस्टूड हो सकते हैं कॉमन मैन द्वारा, वो इसमें हम लोग यूज़ करते हैं. नेक्स्ट है वेन डायग्राम. वेन डायग्राम शोज द डिग्री ऑफ ओवरलैप एंड द एक्सक्लूसिविटी. मीन्स फॉर एग्जाम्पल वी कैन सी इन द डायग्राम ए इज द होल एरिया रिपोर्टेड डेथ बाय द कलेक्टर. ओके, बी इज द होल एरिया डेथ रिपोर्टेड बाय द ग्राम सेवक. जिले में अभी एक ग्राम आता है तो यहाँ पे ओवरलैपिंग होना यानी जरूरी होता ही है ओवरलैप. सो द सी एरिया रिप्रेजेंट दैट एरिया ऑफ द ओवरलैपिंग. सो इन सच केसेस वी कैन यूज द वेन डायग्राम टू शो द डिग्री ऑफ द ओवरलैपिंग एंड द एक्सक्लूसिविटी. नेक्स्ट प्रेजेंटेशन इज द ड्राइंग मेथड इज द मैप. मैप्स आर यूज टू डिस्प्ले द इंफॉर्मेशन बाय प्लेस. There are two types of the maps, spot maps and the incidence map. We can use the key to represent the map. For example, जैसे violent contrast अगर है कहीं तो cold and warm scale हम use करेंगे एकदम. अगर हमें increasing density कई एक जगह की बतानी है, represent the increasing level of magnitude, तो हम एक color का shade ऐसे increasing order में use कर सकते हैं. And we can use the complementary colors टू शो द इक्विवेलेंट इंटेंसिटी. ओके, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ स्पॉट मैप. दिस इज द इंसिडेंस मैप. सी वी कैन सी दैट अटैक रेट बाई ईयर्स. कलर जो है वो डेंसिटी में क्या हो रहे, डार्क हो रहे, येलो कलर, ऑरेंज कलर एंड द रेड कलर. कॉलरा अटैक रेट एंड वाटर सप्लाई तमिलनाडु का, इंडिया का 2002 का जो ये इंसिडेंस मैप यहाँ पे बताया है. नेक्स्ट वी विल सी द क्वांटिटेटिव डाटा प्रेजेंटेशंस. क्वांटिटेटिव डाटा के लिए हमने जो पहले पढ़ा था दैट इज द हिस्टोग्राम. ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ द फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द कंटिन्यूअस वेरिएबल. कंटिन्यूअस वेरिएबल इज द क्वांटिटेटिव डाटा. तो क्वांटिटेटिव डाटा कंटिन्यूअस वेरिएबल के लिए हम जो रिप्रेजेंटेशन का ड्राइंग मेथड यूज करते हैं दैट इज द हिस्टोग्राम. हियर ऑल्सो रेक्टेंगल्स ड्रॉन विद द फ्रिक्वेंसी. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस हिस्टोग्राम एंड द बार डायग्राम. सो यहाँ पे रेक्टेंगल्स के बीच में, कॉलम्स के बीच में कोई स्पेस नहीं होता, जबकि बार डायग्राम में दो रेक्टेंगल्स के बीच में स्पेस होता है. सो देर इज़ नो स्पेसिस बिटवीन द कॉलम्स ऑफ, देर इज़ अ इक्वल क्लास इंटरवल. वी कैन सी इन प्रेजेंटेशन ऑफ द हिस्टोग्राम. दिस इज द सिंपल एग्जाम्पल. द हिस्टोग्राम इज द ग्राफ दैट डिस्प्लेज द डाटा बाई यूजिंग कंटिन्यूस वर्टिकल बार ऑफ कंटिन्यूस ऑफ वेरियस हाइट्स टू रिप्रेजेंट द फ्रिक्वेंसीज ऑफ द क्लासेस. नेक्स्ट फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन. पॉलीगॉन मीन्स होता है फिगर विद द मेनी एंगल्स.
So this is the diagram developed over the histogram. How can we develop the frequency polygon on the histogram? Join the midpoint of class interval, we will see next. It is used when set of data are to be illustrated over the same diagram. Means जो हमने हिस्टोग्राम देखा था उसका मिड पॉइंट हर एक कॉलम का लिया और उसको ज्वाइन कर लिया था हमने, हमें जो डायग्राम मिलेगा दैट इज नथिंग बट द फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन. सो फॉर टू ड्रॉ दिस पॉलीगॉन वी हैव टू फाइंड द मिड पॉइंट ऑफ ईच क्लास. यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि हमको मिड पॉइंट कैसे निकालना. देन लेबल एक्स एक्सिस विद द मिड पॉइंट ऑफ ईच क्लास एंड वाई एक्सिस विद द फ्रिक्वेंसी. यूजिंग मिड पॉइंट ऑफ द फ्रिक्वेंसी प्लॉट द पॉइंट एंड वी गेट द फ्रिक्वेंसी पॉलीगॉन. ठीक है, यहाँ पे देखिए हमने सबका एडिशन किया, मींस 90.5 प्लस 104.5 डिवाइडेड बाय 2, तो 102 हमें मिलता है. तो एक क्लास इंटरवल का वो मिड पॉइंट हुआ. ऐसे हर एक का मिड पॉइंट हमने निकाल लिया एंड वी गेट दिस डायग्राम बाय कनेक्टिंग द एडजेसेंट पॉइंट विद द लाइन सेगमेंट्स. वी कैन सी दैट previously there is a histogram and if we join the midpoint of each class interval then we get the frequency polygon. Next is the frequency curve. Frequency polygon ho gaya, uske baad ki condition aati hai frequency curve. When the number of observations are very large and the frequency polygon loses its angulation and giving place to a smooth curve, that is called as the frequency curve. Means ये जो पॉलीगॉन है जहाँ पे बहुत सारे एंगल्स हमें देखने को मिलते हैं, यही अगर ऑब्जर्वेशन बहुत ज़्यादा है तो ऐसा स्मूथ कर्व हमें मिलेगा, दैट इज कॉल्ड एज द फ्रिक्वेंसी कर्व. लाइन चार्ट नेक्स्ट प्रेजेंटेशन है क्वांटिटेटिव डाटा के लिए. लाइन चार्ट इट शोज इवेंट ऑफ ऑकरिंग ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. अगर कोई इंसिडेंस बहुत दिनों से पीरियड से चलता आ रहा है, उसमें राइजिंग है, फॉलिंग डाउन है या कुछ फ्लक्चुएशन है, ये ट्रेंड अगर हमें देखना है और दिखाना है तो वी यूज एट दैट टाइम द लाइन चार्ट. लाइन चार्ट्स आर कॉमनली यूज फॉर स्टडिंग द क्रोनोलॉजिकल वेरिएशन, दैट मीन्स ट्रेंड्स इन द गिवन सेट ऑफ द डाटा. वी कैन सी द एग्जाम्पल ऑफ द लाइन ग्राफ और द टाइम सीरीज प्रेजेंटेशन. यहाँ पे मलेरिया के केसेस लिए है, ठीक है, 2002 से लेकर 2004 तक. देखिए कैसा वेरिएशन ट्रेंड्स मलेरिया के केसेस कैसे ईयर वाइज कम ज़्यादा हो रहे. सो इफ़ यू वांट टू सी द ट्रेंड्स ऑफ इवेंट ऑकरिंग वी कैन यूज द लाइन ग्राफ और द टाइम सीरीज. नेक्स्ट इज ऑग्यू, ऑल्सो कॉल्ड एज द क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ग्राफ. मीन्स ऑग्यू इज ग्राफ दैट रिप्रेजेंट द क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसीज फॉर द क्लासेस इन अ फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन. मीन्स वॉट एग्जैक्टली कि अगली जो फ्रिक्वेंसी है उसमें पहले की फ्रिक्वेंसी मिलाई जाती है. फॉर एग्जाम्पल बेस्ट एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड द ऑग्यू इज क्रिकेटर्स स्कोर. जब इंडिया का स्कोर हम देखते हैं तो फर्स्ट बैट्समैन आया है, उसने 10 रन मिलाए हैं, आउट हो गया. जब दूसरा बैट्समैन आता है तो उसने 10 से हम काउंटिंग आगे शुरू करते हैं ना, 11, 12. तो उस बैट्समैन के पहले 10 रन उसमें नहीं रहते बट पहले के हमने उसमें ऐड किए रहते. तो इंडिया का स्कोर जो बताता है वो प्रीवियसली फ्रिक्वेंसी हर एक इसमें ऐड करते जाते हैं. और ऐसा जब हम ग्राफ मिलता है दैट इज कॉल्ड द क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी. दिस इज द प्रेजेंटेशन ऑफ द क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ग्राफ. नेक्स्ट वी विल सी द स्कैटर प्लॉट. इट इज विजुअल वे टू डिस्क्राइब द नेचर ऑफ द रिलेशनशिप बिटवीन द इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड द डिपेंडेंट वेरिएबल. मीन्स दो वेरिएबल है इंडिपेंडेंट एंड डिपेंडेंट, उसमें रिलेशन क्या है, कोरिलेशन क्या है, एसोसिएशन क्या है, ये अगर हमें दिखाना है तो एट दैट टाइम वी यूज दिस स्कैटर प्लॉट. पॉजिटिव लीनियर रिलेशनशिप हो सकता है, नेगेटिव लीनियर रिलेशनशिप हो सकता है, या कोई भी रिलेशन दो वेरिएबल में हमें देखने को नहीं मिलता. सो फर्स्ट डायग्राम शोज द पॉजिटिव लीनियर वेरिएबल. मीन्स इंडिपेंडेंट वेरिएबल बढ़ रहा है तो डिपेंडेंट भी बढ़ रहा है. ओके, हाइट जैसे जैसे बढ़ रही है वेट वैसे वैसे बढ़ रहा है, पॉजिटिव. निगेटिव लीनियर रिलेशनशिप मीन्स हम बोल सकते हैं जैसे हाइट बढ़ रहा है वैसे वेट कभी कभी हो सकता है ना, हाइट बढ़ रही है लेकिन वेट कम हो रहा है, सो दैट इज नेगेटिव रिलेशनशिप. नो स्पेसिफिक टाइप ऑफ रिलेशन, हाइट और वेट का कोई कुछ संबंध नहीं है. तो ऐसे समय हमें जो सी डायग्राम में जो दिया है वो स्कैटर प्लॉट मिलेगा, दैट इज नो स्पेसिफिक टाइप ऑफ रिलेशनशिप. सो इफ यू वॉन्ट टू शो द रिलेशनशिप बिटवीन एनी इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड डिपेंडेंट टू वेरिएबल दैट एट दैट टाइम यू यूज दिस स्कैटर प्लॉट.
stem and leaf plot. It is the data plot that uses part of the data value as the stem and part of that data value as the leaf to form the groups of classes. See here, 3, 4, 5. This number are called as the stem. Or jo black mein likhe hai, that is called as the leaf. Means how can we generate the data from this graph? 36, 38, 39, 47, फिर 50, 51. तो इसको हम जनरेट कैसे करते हैं? कंस्ट्रक्ट स्टेम एंड लीफ प्लॉट फॉर द डेटा. यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है. फर्स्ट ऑफ ऑल अरेंज द डाटा इन ऑर्डर. हमको जो डाटा मिलता है उसको हमें एक ऑर्डर में, असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग, मोस्टली असेंडिंग ऑर्डर में हम उसको अरेंज करते हैं. ठीक है, थिंक ईच ऑब्जर्वेशन एज अ स्टेम. क्या कहा है कि पूरे ऑब्जर्वेशन स्टेम होते हैं. कहा है कंसिस्टिंग ऑफ ऑल बट द राइट मोस्ट डिजिट एंड द लीफ द राइट मोस्ट डिजिट. एग्जाम्पल फॉर ऑब्जर्वेशन 36. पहला अगर यहाँ पे 70 की बात करते हैं, पहला ऑब्जर्वेशन असेंडिंग ऑर्डर में लगाने के बाद जो सबसे छोटा वैल्यू है दैट इज 36 होता है. तो 36 में 3 जो है वो क्या है, स्टेम है, और 6 जो है वो लीफ है. ओके, अगर ऐसे ही 3 डिजिट वाला नंबर है, 363 ये नंबर अपने पास रहेगा डेटा में, तो 36 विल बी द स्टेम एंड 3 विल बी द लीफ. अगर डेसिमल पॉइंट में अपने पास डेटा है 14.5, तो 14 विल बी द स्टेम एंड 5 विल बी द लीफ. यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है कि हमें पहले वही एग्जांपल है, इसको हमने पहले क्या असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया है डाटा को, फिर हर एक का स्टेम हमने स्टेम कॉलम में लिखा है और बाकी के लीव्स वहाँ पे डाल दिए. ओके, सो लास्टली आई वुड लाइक टू से ओनली दैट द इफ we want to show the incidence over a time, then use the graph for the presentation. अगर हमें place के बारे में information बतानी है तो use only the map. अगर हमें person के बारे में information देनी है by age, sex और any personal information, so at that time use the table and not any other method of the presentation. Thank you very much.